वीर धीरे धीरे जंगल के अंदर बढ़ा। हर कदम के साथ उसका दिल तेज धड़क रहा था। चारों तरफ सन्नाटा था, इतना गहरा कि उसकी सांसों की आवाज भी साफ सुनाई दे रही थी। अचानक पीछे से पत्तों की सरसराहट हुई। वीर पलटा और देखा, एक आदमी खड़ा था। उसकी आंखों में अजीब चमक थी, जैसे वो लंबे समय से कुछ खोज रहा हो। तो तुम भी यहां तक पहुंच गए? वो मुस्कुराया। उसका नाम विक्रम था, एक लालची खजाना खोजने वाला जो सालों से इस द्वीप की तलाश कर रहा था। ये खजाना मेरा होगा, उसने घमंड से कहा। वीर ने शांत होकर जवाब दिया, मैं खजाने के लिए नहीं, सच जानने आया हूं। दोनों आगे बढ़े और एक गुफा के सामने पहुंचे। गुफा के अंदर एक विशाल पत्थर का दरवाजा था। उस पर लिखा था, दिल साफ हो तभी रास्ता मिलेगा। विक्रम ने हंसते हुए दरवाजा खोलने की कोशिश की, लेकिन जैसे ही उसने हाथ लगाया, दरवाजा और भी भारी हो गया। वो जोर लगाता रहा, लेकिन कुछ नहीं हुआ। अब वीर आगे बढ़ा। उसने धीरे से दरवाजे को छुआ और अचानक दरवाजा अपने आप खुल गया। गुफा के अंदर हल्की रोशनी थी और एक अजीब शांति। लेकिन जैसे ही वीर अंदर कदम रखता है, अचानक चारों तरफ से आवाजें गूंजने लगती हैं। क्या तुम सच में इसके योग्य हो? वीर रुक गया। उसके सामने उसके डर, उसकी कमजोरियां जैसी रूप लेकर खड़ी हो गईं। एक आवाज आई, अगर तुम्हें ये खजाना मिल जाए तो क्या तुम बदल जाओगी? वीर ने कुछ पल सोचा, फिर बोला, नहीं, मैं वही रहूंगा जो अभी हूं। तभी गुफा के अंदर तेज रोशनी फैल गई।